ये है, ये है ना, ये ना। चलो लूज, बॉडी लूज किया जा रहा है। देखो कैसे है। ये तो दर्द हो रहा है। कैरोप्रैक्टर यस, इलाज किया जा रहा है लेडी को। ये मुझे सिर्फ बताओ आप, दर्द किधर ज़्यादा है, इधर है इधर है? ये इधर है ना, ये डॉक्टर है ना। और ये बताओ, बैक पेन, ये भी है, चेस्ट पेन ये भी है। और ये बताओ, इस पर ये भी है, टीका किया जा रहा है। ये ये देखिए भी है ना। इस वीडियो में मैं आपको ठीक, दिखा रहा लूज हूँ। एकदम। इनके बैक बस साइड पे पेन था तो ये अपना इलाज करवा रही है कैरोप्रैक्टर बस, से। छोड़ो लूज। इस इलाज के बाद इनको बहुत अच्छा रिलैक्स फील होगा। तो ये भी इनका दिखाएंगे आपको करके। देखिए बस गर्दन